ओम हर हर महादेव। क्या आप जानते हैं कि हमारे देश में एक ऐसा मंदिर है जिसे कि पत्थरों पे थपथपाने पे डमरू की आवाज आती है। हाँ जी, हमारे देश में एक ऐसा मंदिर भी है। भारत में एक रहस्य मंदिर है जो कि प्राचीन मंदिरों में गिनती होती है। देश के कोने कोने में बहुत सारे मंदिर मशहूर हैं। जो इस मंदिर में गया है तो ओम हर हर महादेव जरूर लिखे। हाँ, वहाँ पे जाने पर और उस मंदिर पे थपथपाने पे पत्थरों की आवाज आती है। असल में यह मंदिर एक शिव मंदिर है जिसके बारे में दावा किया गया है कि यह एक एशिया का सबसे ऊंचा मंदिर माना गया है। यह मंदिर देवभूमि के नाम से मशहूर है। हिमाचल प्रदेश के सोलन में स्थित है, जिसे जलोटी मंदिर भी। दक्षिण द्रविड़ शैली में इस मंदिर की ऊंचाई लगभग 111 फुट है। मंदिर का भवन निर्माण कला का एक बेजोड़ नमूना है जो देखते ही बनता है। इस मंदिर को लेकर के यह मान्यता है कि पौराणिक काल में भगवान शिव यहाँ आए थे और कुछ समय के लिए रहे थे। बाद में 1950 के दशक में स्वामी कृष्णानंद परमहंस के नाम से एक यहाँ बाबा आए, जिसके मार्गदर्शन और दिशा निर्देश पर ही जलोटी मंदिर का शिव का निर्माण हुआ। 1974 में उन्होंने ही इस मंदिर की नींव रखी थी। हालांकि साल 1983 में उन्होंने समाधि ले ली, लेकिन मंदिर का निर्माण कार्य रुका नहीं, चलता रहा। इसका कार्य मंदिर प्रबंधक कमेटी देखती रही। जलोटी मंदिर को पूरी तरह से तैयार होने में 39 साल का समय लगा। करोड़ों रुपए खर्च हुए। इस मंदिर का खासियत यह है कि देश विदेश के लोग यहाँ पे पैसा दान दिए थे। उसी पैसे से यह बना, जिसके बनने से 3 दशक से ज्यादा लग गया, क्योंकि इसमें बहुत सारे देवी देवताओं की मूर्ति रखी गई है, बहुत सारे नमूने बनाए गए हैं। जबकि अंदर के मंदिर की जो शिवलिंग है वो स्फटिक की है। इसके अलावा यहाँ भगवान शिव और पार्वती की मूर्तियां स्थापित की गई हैं। वही मंदिर के ऊपरी छोर पर 11 फुट ऊंचा एक विशाल सोने का कलश भी स्थापित है। तो यह मंदिर आपको पसंद यदि आ रहा है तो कृपया करके लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो मैं आपको ऐसी कहानी शिव जी के बारे में बताऊंगी। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो किसी को शेयर करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते भी हैं। ओम हर हर महादेव। जय माता दी।